This lecture is about the tinea, as the tinea from the topic of the dermatophytosis, which is caused by the fungi known as dermatophytes. So tinea name is basically given to the disease. वो जो डिजीज होता है उसके जो जिस बॉडी पार्ट को इफेक्ट करता है उसके लिहाज से उसको टीनिया कहा गया है. सो द डिजीज कॉज्ड बाय द डर्मेटोफाइट्स इज आल्सो नोन एज डर्मेटोफाइटोसिस एंड इट इज आल्सो नोन एज टीनिया, बट द टीनिया नेम इज गिवन टू द इफेक्टेड पार्ट्स, टू द पार्ट्स व्हिच दे आर इफेक्टिंग, जैसे कि दे इफेक्ट्स द एज द डर्मेटोफाइट्स इफेक्ट्स द पार्ट ऑफ स्किन हेयर एंड नेल्स. तो उस लिहाज से क्या होंगे उसके जो है वो टीनिया के डिफरेंट नेम्स होंगे. So the tinea, the disease is typically named for the affected body parts. कि आपके पास कौन-कौन से जो body parts हैं उसको affect कर रहे हैं, इसलिए उसको जो है आपके पास जो dermatophytes का infection है उसको हम क्या कहते हैं, tinea कहते हैं. तो उसको जो है different classify किया गया है on the basis of the affected part, कि वो आपके पास कौन से body part को affect कर रहा है. So collectively they are known as tinea, as the dermatophytes infection is known as tinea. And which body part it is affecting, तो उस लिहाज से उसके आपके पास जो है वो different names होते हैं. If the dermatophytes are affecting the head, ठीक है, जो वो head को affect करता है, then उसको जो है then they are known as tinea cactus, ठीक है, so they are the name given the tinea cactus. अगर आपके पास dermatophytes जो है they are causing affecting or they causing the infection in the body, ठीक है, अगर overall आपके पास अगर body को affect कर रहा है तो उसको हम कहते हैं, जैसे कि आपके पास जो abdomen के area आ जाता है, ठीक है, तो या हैंड्स आ जाते हैं, नेक और शोल्डर का रीजन जब उसको इफेक्ट करता है तो उसको फिर हम क्या कहते हैं, टीनिया कॉर्पोरिस, देन दे आर नोन एज टीनिया कॉर्पोरिस. एंड इफ द डर्मेटोफाइट्स इंफेक्शन अकर्स ऑन द ग्रोइन एरिया, ठीक है, अगर ग्रोइन एरिया में होता है तो देन दे विल बी नोन एज टीनिया क्यूरियस. एंड इफ द डर्मेटोफाइट्स आर इफेक्टिंग द फुट, जैसे कि आपके पास एथलीट फुट है, ठीक है, अगर फुट एरिया को इफेक्ट करता है, वहां पे आपके पास फंगल इंफेक्शन होता है, डिजीज होता है, देन इट विल बी नोन एज टीनिया पेडिस, एज द नेम इंडिकेट्स दैट द पेडिस इज फॉर द फुट, देन इट विल बी नोन एज टीनिया पेडिस. इट मींस दैट द इंफेक्शन इज प्रेजेंट ऑन द फुट रीजन, ठीक है. सो दीज नेम्स दीज आर द क्लासिफिकेशन फॉर द टीनिया. जनरली द फंगल इंफेक्शन बाय द डर्मेटोफाइट्स विल बी नोन एज टीनिया, एंड इट डिपेंड्स ऑन द रीजन, ऑन द एरियाज, ऑन द बॉडी पार्ट्स व्हिच दे आर गोइंग टू effect. अगर region को affect करता है, it will be known as cactus. ठीक है? So tinea cactus means that the fungal infection or the dermatophytes infection is present on the head region. Tinea corporis means that the dermatophyte infection, the dermatophyte is present on the corporis region, मतलब body region पे present है. And if it is tinea corporis, if curious, it means that कि आपके पास जो tinea जो है, मतलब जो dermatophyte की infection है, that is present on the groin region. And if it's tinea pedis, it means that the tinea means that dermatophyte infection is present on the foot region. So tinea cactus, which means that tinea, the fungal infection, the dermatophytosis that is present on the cactus means head. Because aapke paas tinea cactus hota, it means that the fungal infection or the dermatophytosis is present on the head region. So uske jo hai aapke paas dermatophytes ki different species hoti hai, there are different classification of species and subspecies for the dermatophytosis. For which there is a separate lecture for the dermatophytosis classification. But आपके पास जो tinea cactus में जो आपके पास dermatophytes की जो species है उसमें से जो most commonly जो head region को affect करते हैं वो आपके पास होते हैं trichophyton tonsurans, trichophyton rubrum and trichophyton schoenleri. So these three are the species of the dermatophytes that most specifically affect the head region. ठीक है, जो आपके पास क्या कहते हैं head region पे, हेड पे जो है वो क्या करते हैं, इन्फेक्शन कॉज करते हैं, डर्मेटोफाइटोसिस कॉज करते हैं. सो टीनिया कैप्टिस मींस दैट इट्स गोइंग टू अफेक्ट द हेड रीजन. सो दीज आर द इमेजेस फॉर द फंगल इन्फेक्शन और फॉर द डर्मेटोफाइट इन्फेक्शन दैट अपेयर्स ऑन द हेड. कि आपके पास जो फंगल एंटीजन जो है उसके अगेंस्ट जब ह्यूमन बॉडी का रिस्पॉन्स होता है, ठीक है, तो इट विल अपेयर लाइक दिस. तो आपके पास क्या है, टीनिया कैप्टिस दैट हाउ इट्स गोइंग टू अपेयर द हेड रीजन, ठीक है, वहाँ पे इफेक्ट कर रहा है. आपके पास जो है वो लेनियंस अपेयर हो रहे हैं, एंड एज वी स्टडी अबाउट द सिम्पटम्स के उसमें क्या होते हैं, दीज आर द प्रूरेटिक, मतलब उसमें आपके पास जो है बस लेनियंस वगैरह जो है वो उसकी फॉर्मेशन होती है. देन टीनिया कैप्टिस, ठीक है, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, देन टीनिया पेडिस दैट इज गोइंग टू अपेयर दी ऑन दी फुट, ठीक है, आपके पास जो है वो स्कीली अपेयरेंस है, उसके अलावा एथलीट्स फुट भी होते हैं, तो वो भी आपके पास जो है वो टीनिया पेडिस में
आ जाते हैं. दैट पेरिस मींस दैट द इंफेक्शन इज गोइंग टू प्रेजेंट ऑन द फुट रीजन. लिंकिंग या कॉर्पोरिस कि आपके पास जो बाकी बॉडी पार्ट्स में होते हैं, जैसे कि आपके पास जो है ये इट्स अपीयरिंग ऑन द हैंड कि आपके पास क्या है, रिंग वर्म फॉर्मेशन है. इसी तरह से जो है रेड रैशेस अपीयरेंस है, एक्जिमा फॉर्मेशन है. ठीक है, सो दीज आर द एग्जांपल ऑफ द टीनिया कॉर्पोरिस कि आपके पास जो डर्मेटोफाइट इन्फेक्शन है, जो रिंग वर्म है और जो एक्जिमा है. ठीक है, जो स्किन रैशेस हैं दे आर अपीयरिंग ऑन द बॉडी रीजन, आपके पास बॉडी रीजन पे होता है. और एक आपके पास है टीनिया प्रूरस जो आपके पास कहाँ पे होता है, एज वी स्टडी अबाउट टीनिया प्रूरस. टीनिया प्रूरस विल अपेयर ऑन द ग्रोइन एरिया. ठीक है, आपके पास कहाँ पे होंगे, ग्रोइन एरिया पे अपेयर होंगे. तो एज द टीनिया कैप्टिस, टीनिया कैप्टिस पे हमने जैसे उसकी कहा कि थ्री स्पीशीज जो आपके पास है मोस्ट स्पेसिफिकली क्या करते हैं, टीनिया कैप्टिस में इन्वॉल्व होते हैं, दैट्स द ट्राइकोफाइटन टॉन्सुरेंस. ट्राइकोफाइटन टॉन्सुरेंस जो है वो आपके पास क्या कहते हैं, टीनिया कैप्टिस में बहुत ज्यादा कॉमन होते हैं, मोस्टली चिल्ड्रन में बहुत ज्यादा कॉमन होते हैं. ठीक है, जो आपके पास क्या कहते हैं, इनसाइड द हेयर, जो हेयर में आपके पास क्या कहते हैं, इन्फेक्शन साफ करते हैं. देन दी ट्राइकोफाइटन रूब्रम जो हमने दूसरी स्पीशीज कहा जो कि टीनिया कैप्टिस में इन्वॉल्व होता है, ये भी आपके पास बहुत ज्यादा कॉमन है. एंड दी थर्ड जो है वो हमने कहा ट्राइकोफाइटन शॉनलेमी. तो ट्राइकोफाइटन शॉनलेमी जो है इज ऑल्सो वन ऑफ द कॉज फॉर द टीनिया कैप्टिस. ठीक है, जो हेड के मोस्टली इन्फेक्शन बहुत कॉमन इन्फेक्शन है, इसलिए हम इसको डिस्कस कर रहे हैं. तो आपके पास बात करते हैं इसमें मोस्टली क्या होता है, फेवस फॉर्मेशन होती है. ठीक है, फेवस होती है जिसमें क्या होता है, क्रस्ट जो है वो स्कॉफ की फॉर्म में पेयर होते हैं. These are the favus formation. ठीक है, टीनिया कैप्टिस is going to affect the head region. तो इसमें जो स्पीशी मोस्टली इन्वॉल्व होती है, दैट्स ट्राइकोफाइटन शॉनलेमी, जो डर्मेटोफाइट की स्पीशी है. ठीक है, ट्राइकोफाइटन शॉनलेमी इट्स मोस्टली अफेक्टिंग द हेड. और आपके पास ये जो एज यू कैन सी दिस इज द फेवस फॉर्मेशन. ठीक है, आपके पास फेवस है जो कि कैसे अपेयर होती है, दैट अपेयर्स एज अ क्रस्ट. ठीक है, स्कॉल्प पे जो है क्या होती है, क्रस्ट फॉर्मेशन जो है वो आपके पास नजर आती है, जो मोस्टली प्रेजेंट होती है एंड कॉमन होती है इन दी चिल्ड्रन. तो इन दिस लेक्चर वी स्टडीड अबाउट टीनिया, दैट टीनिया इज अ जनरल टर्म दैट इज यूज्ड फॉर द डर्मेटोफाइट इन्फेक्शन. जो डर्मेटोफाइट इन्फेक्शन होते हैं उनको हम टीनिया कहते हैं. जिस डर्मेटोफाइट ऑक्सिस जो है उसको टीनिया भी कहा जा सकता है. बट टीनिया जो है हम जब टर्म यूज करते हैं तो हम मोस्टली उसको यूज करते हैं कि जब वो डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को अफेक्ट करता है, तो उसके लिए स्पेसिफिक नेम उसको दिया गया है, ताकि अगर आपके पास अगर हेड को अफेक्ट करता है तो उसको टीनिया कैप्टिस कहेंगे. ठीक है, अगर इन्फेक्शन आपके पास हेड पे होता है, देन दैट टीनिया विल बी नोन एज टीनिया कैप्टिस. तो उसके पास डिफरेंट स्पीशीज आ जाती है डर्मेटोफाइट की, कौन कौन सी स्पीशीज आपके पास टीनिया कैप्टिस कास्ट करती है. तो उससे जनरल टर्म के वो इंडिकेट करेगा कि आपके पास जो है वो हेड इन्फेक्शन बाय द डर्मेटोफाइट को इंडिकेट कर रहा है. इसी तरह से टीनिया जो है वो आपके पास पैडिस जो है वो फुट को इंडिकेट करता है, कि आपके पास फुट पे जब डर्मेटोफाइट की इन्फेक्शन होंगे दैट विल बी द टीनिया पैडिस. इसी तरह से आपके पास जो टीनिया क्यूरियस एंड टीनिया कॉर्प्यूरस. ठीक है, तो ये सारे जो है हमने इसको विद इमेजेस. ठीक है, वी स्टडीड अबाउट द टीनिया डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीनिया.